अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन पुलाव वैसे तो आपने बहुत तरीक़ों से घर में चिकन पुलाव बनाई होगी लेकिन आज जिस तरीके से मैं आपको चिकन पुलाव बनाना सिखा रही हूँ वो बेहद आसान है और आपकी पुलाव बहुत ज़्यादा खिली खिली बनकर तैयार होगी और एक एक चावल आपका अलग होगा जी आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसा सीक्रेट जिससे आपका एक एक चावल अलग अलग बनकर तैयार होगा और नहायत ही मज़ेदार और खुश जायका आपकी पुलाव तैयार होगी और चंद मिनटों में तैयार हो जाएगी इसके लिए हमने चावल ले लिए हैं आधा किलो इन्हें हमने पंद्रह मिनट पहले ही भिगो दिया था ये देखें चावल भीग भीग चुके हैं अच्छे तरीके से चिकन हमने लिया आधा किलो प्याज लेंगे दो अदद पिसी हुई सौंफ और धनिया लिया हमने आधा आधा चम्मच एक चम्मच नमक लिया हमने तीन अदद हमने लिए हैं जी ये लौंगे एक हमने स्टिक ली है दालचीनी की एक हमने तेजपात का पत्ता लिया है थोड़ी सी हमने काली मिर्च ली है साबित बड़ी इलायची ली है एक अदद छोटी इलायची ली है हमने तीन अदद दो से तीन अदद डाल लिएगा दो हमने लिए हैं बाजियान के फूल और थोड़ी सी ली है इमली और तेल हमने लिया है आधा कप और लहसुन अदरक का हमने लिया है एक एक चम्मच चावल बनाना हम स्टार्ट करते हैं चूल्हा जला के हमने अपनी पतीली रख दी है सबसे पहले हम इसमें तेल डालेंगे अपना आधा कप तेल को हमने ज़्यादा गर्म नहीं करना है ठंडे तेल में ही हमें अपने प्याज़ और सारे गर्म मसाले डाल देने हैं इमली के साथ और धनिया और सौंफ और नमक को हमने रख लेना है साइड पर ये डाल दिए हमने और हम इसे फ्राई करना शुरू करेंगे प्याज हमने बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करनी है लाइट ब्राउन ही रखनी है अब हम इसमें अपना चिकन डाल देंगे और चिकन को बहुत अच्छे तरीके से तीन से चार मिनट तक फ्राई करेंगे ये देखें चिकन फ्राई हो गया है अब हम इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे हल्का सा सोते करेंगे देखें इस तरह से फिर हम इसमें डाल देंगे अपना धनिया नमक और सौंफ इसे भी अच्छे तरीके से हमने मिक्स कर लिया है अब हम इसमें डालेंगे अपने चावल पानी के साथ पानी आपने चावल से डबल ले लेना है या आपका तकरीबन एक इंच चावलों से पानी ऊपर हो इतनी मेदार में ले लीएगा इसे हम मिक्स करेंगे पानी थोड़ा कम है थोड़ा सा पानी हम इसमें और ऐड करेंगे ये देखें चावल अभी नज़र आ रहे हैं हम इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे ये हमने पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम लेंगे एक लीम जो इस पानी में निचोड़ देंगे ये लीमू आपके चावलों को बेहद खिला खिला बनाएगा और बिल्कुल भी जुड़ने नहीं देगा इस स्टेज पे आप अपना नमक भी चेक कर सकती हैं अब हम चावलों को ढक देंगे आने तक ये देखें जी हमारे चावलों में उबाल आ गया है अब हम इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे चम्मच आप हल्के हाथ से चलाइएगा और बार बार चम्मच मत चलाइएगा आपके चावल टूट जाएंगे हल्के हाथ से ऐसे बस ऊपर से नीचे करिएगा कि नीचे वाले आपके चावल ज़्यादा ना पक जाएं और पानी ड्राई होने देंगे ये पानी हमारा तकरीबन ड्राई हो गया है थोड़ा सा हम इसको और पकाएंगे ये देखें जी पानी ड्राई हो गया है अब हम इसको दम लगा देंगे तकरीबन आठ से दस मिनट के लिए और अपनी फ्लेम को लो कर देंगे बिल्कुल दम वाली आंच पर ये देखें जी दस मिनट के बाद हमारे चावल बिल्कुल रेडी हैं ये देखें कितने ज़बरदस्त खिले खिले चावल बने हैं बिल्कुल भी चावल आपस में जुड़े हुए नहीं हैं और बहुत ही बेहतरीन खुशबू आ रही है खाने में भी इंशाल्लाह बहुत मज़ेदार होंगे ये देखिए जी हमने डिश आउट कर लिया है अपने चावलों को कितने बेहतरीन पुलाव बन के तैयार हुई है एक एक चावल अलग है ये देख सकते हैं आप कैसे एक एक दाना खिलवा बना है और बहुत बेहतरीन खुशबू आ रही है ये देखें जी हमारा चिकन भी बिल्कुल गल गया है ये देखिए कितनी आसानी से टूट रहा है इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कमेंट करके कि कैसी बनी हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को हिट कर दें